कभी कभी हमें ऐसा लगता है कि आज इतना कुछ खोजा और लिखा जा चुका है कि हमारी डेली लाइफ के बारे में कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके बारे में हमें पता ना हो। आज हर टॉपिक पर अनगिनत किताबें हैं, जैसे कि सेहत, हमारा खान पान, हमारा शरीर, हमारे आसपास का वातावरण। यानी कि हर वो चीज जो हमारे दैनिक जीवन में होती है, हमारे पास उसका ज्ञान का भंडार है। अगर कुछ नहीं तो किसी भी चीज के बारे में आप इंटरनेट पर ढूंढ सकते हैं। इसके बावजूद लेकिन आज भी कई ऐसी छोटी छोटी बातें हैं जिसका बड़े से बड़े एक्सपर्ट के पास कोई भी जवाब नहीं है। आपको कभी ना कभी हिचकियां तो जरूर आती होंगी, लेकिन यह बहुत अजीब है कि हमें आज तक यह नहीं पता कि ये आती क्यों है। यहां तक कि हर कोई आपको इसको रोकने के नए नए तरीके बताता है। जैसे कोई बताएगा कि थोड़ा पानी पी लो, या फिर एक चम्मच चीनी खा लो, या फिर अपनी सांस थोड़ी देर के लिए रोक लो। यानी कि जितने लोग उतने ही हिचकी रोकने के उपाय। यहां तक कि एक उपाय एक व्यक्ति के लिए कारगर होता है, पर दूसरे के लिए वही उपाय काम नहीं करता। आज तक हिचकी रोकने का कोई गारंटी वाला फार्मूला नहीं है और ना ही किसी भी फार्मूले की वैज्ञानिक प्रामाणिकता है। हमारे देश में तो हिचकी से जुड़े कई टोटके भी हैं, जैसे कि अगर आपको हिचकी आ रही है तो इसका मतलब है कि कोई आपको याद कर रहा है। सोचो कि आपको किसने याद किया होगा और सही नाम लेने पर यह रुक जाएगी। यह तो पता नहीं कि यह कितना सही है, पर हिचकी के समय ध्यान बटाने के लिए यह एक अच्छा उपाय है। लेकिन अगर इसको वैज्ञानिक नजरिए से देखें तो ऐसा होता है कि हमारी सांस फेफड़ों में जाती है और वहां से ही बाहर आती है। हमारे पेट और छाती के बीच में एक पर्दा होता है जिसे डायफ्राम कहा जाता है। यह पर्दा सांस लेने से हिलता है। कभी कभी डायफ्राम के हिलने की लय गड़बड़ा जाती है और हिचकियां आती हैं। इस पर्दे की लय बिगड़ने का कुछ भी कारण हो सकता है, जैसे हंसना या कोई दवाई खाना। कई बार हिचकियां इतनी ज्यादा आती हैं कि डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है। यह अचरज भरी बात है कि हिचकियां कुत्ते और बिल्लियों को भी आती हैं। यहां तक कि मां के पेट के अंदर भी शिशुओं को हिचकियां आ सकती हैं। 1 मिनट में साधारणतया 4 से लेकर 60 तक हिचकियां देखी गई हैं। एंड एज ऑलवेज थैंक्स फॉर वॉचिंग। और हाँ, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में जरूर फॉरवर्ड करें। आने वाली नई नई वीडियो देखने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें।